Absolutely. Been waiting for this one for a very, very long time. It's a really great feeling, a feeling of pride to watch a woman portray a character like this. And I think Nimrat has been the best choice for this. She's a stunning woman. She comes from a background where I think she understands the turmoil and the bravery and the strength that you really, really need to, I would say, pull up in life, in real, not just on reel, but in real, to pull off something like this and to serve the nation. And I think with a lot of excitement and a lot of pride, I'm here because I can't wait to watch this series. See, today, any woman who goes and stands up and does something independently, becomes independent, stands on her own feet. Women empowerment is not just a fancy word where we say, jab aapne nara laga diya, toh women empowerment ho gayi. For any woman to stand up on her own feet, to be independent, to stand up for her own choices, stand ground for her own opinions, have your own opinions and voice them out. I don't know Nimrat too personally. I don't know her personally, in fact. But of whatever I've heard from her in her interviews or, however she conducts herself, she comes across to be that woman. So women empowerment is really about standing your ground, standing as a woman, standing as an individual and having your own and making your own individual choices. And I think that's what she is about. I could be wrong, but like I said, whatever I've understood of her, it also comes across in the kind of choices she makes in her work. You know, when I saw Lunchbox, I was floored by her performance. It takes a lot of courage for us women also to portray difficult, challenging, sometimes controversial parts on screen. That, I think, is women empowerment. It's not just a word to use where you say ki hamari bhi awaaz hai. Awaaz hai to awaaz dusro logo ko sunane ke liye aapke paas bahut zari aur bahut tarike hain. So for me, that's women empowerment, and every woman today who's doing what she wants to do in life is an empowered woman and helps inspire all the others. Happy with the response getting? Yes, really happy. I mean, 26 January ko release hui, and after that the phone calls which I got, or people who are reacting on social media, or like friends and family, everybody is like, the feedback is really something which has made us happy. And thank you, everybody. Thank you. So how was the experience to working with Ekta, known as the TV sensation? Uh-huh. So how was the experience? No, she is not just TV sensation. I mean, like, she is a complete producer. She knows, she has produced very good feature films and television shows, and now the web series. So it was a wonderful experience. She is creatively also very strong, so that really helps, and she understands what goes into the making. So yeah, it was a great experience. Thank you so much. देखिए, मुझे शो के बारे में ज़्यादा नहीं मालूम, इतना जानता हूँ कि ऑल्ट का है, बालाजी का है, एकता का है. मैं उनके लिए एक शो कर चुका हूँ, एक सीज़न बेवफा सी वफा, जो काफ़ी अच्छा चला था. और ऑल्ट के जितने भी शोज हैं, हटके होते हैं, अलग होते हैं, कटिंग एज पे होते हैं, नई बाउंड्रीज एक्सप्लोर करते हैं. तो मैं देखना चाहता हूँ इस बार इस शो में क्या किया जा रहा है, क्योंकि एकता हमेशा कुछ ना कुछ नया ट्विस्ट लाती है. तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ देखने के लिए कि इस बार नया क्या किया. मोस्ट प्रॉब्ली हमारा सीज़न 2 आएगा, तो उसी की वेट कर रहे हैं अभी. आई थिंक जितने सीज़न 1 निकल रहे हैं वो निकल रहे हैं, फिर जब सीज़न 2 की बारी आएगी तो वो आएगा और देखते हैं. टीवी तो चलता रहता है यार. अभी तो फिल्म मेरी रिलीज़ हुई है पिछले हफ्ते ही, माय बर्थडे सॉन्ग, तो उसका रिस्पांस बहुत ही अच्छा था. मगर अब थोड़ा डायरेक्शन और राइटिंग से थोड़ी छुट्टी लेके वापस एक्टिंग, थोड़ी देर एक्टिंग करूँगा, फिर 2-3 साल बाद फिर कोई फिल्म बनाने का प्लानिंग है. यू नो, टेस्ट केस एक वो पहला शो है जिसकी कहानी आप शायद किसी भी हालत में टेलीविजन पर नहीं दिखा सकते थे. टेस्ट केस वो ऐसा शो है जो कि कहानी सुनानी बहुत ज़रूरी है, बिकॉज ऐसी कहानियाँ अगर नहीं देखने को मिलेंगी देन समथिंग दैट यू आर लैकिंग आउट ऑन. एंड आई एम सो ग्लैड दैट इस तरह की स्टोरीज़ वापस आ रही हैं, इस तरह की स्टोरीज़ बताई जा रही हैं. इट्स सो एक्साइटिंग, एक एड्रेनलिन रश आ जाता है जब आप देखते हो इस तरह की कहानी को. इट्स सो एक्साइटिंग टू वॉच. किस कैरेक्टर को देखने के लिए हम आएंगे? वी ऑल वॉन्ट टू सी निमृत यार.
जिस तरीके का उन्होंने काम किया है, इतनी तारीफें मैं सुन रहा हूँ. आई एम सो वॉचिंग, सो वेटिंग टू वॉच हर ऑन स्क्रीन एंड लाइटेड अप. एंड प्लस आई हैव हर्ड द इंटायर कास्ट ऑफ टेस्ट केस इज फैंटास्टिक, फैंटाबुलस. सो आई एम वेटिंग टू सी एंड टेक दैट होल एक्सपीरियंस जो इन्होंने इतनी मेहनत से किया है. इट्स सुपर्ब जॉब. एवरी वन हैज सीन पद्मावती, उसका आपने बिजनेस देखा है जो हो रहा है. सुपर्ब जॉब ऑन पद्मावती. सी पद्मावती का ना आई थिंक सारे कैरेक्टर्स बहुत ही माइंड ब्लोइंग है. आई थिंक वॉट इज अमेजिंग अबाउट रणवीर सिंह इज दैट आप उनसे नफरत करते हो फिल्म देखकर, जबकि आप उनसे प्यार करते हो बाहर. तो आई थिंक दैट्स वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्मेंसेज. ही रिमाइंड्स मी ऑफ अमरीश पुरी. जब आप अमरीश पुरी को रिमाइंड कर सकते हो देखकर रणवीर सिंह को, तो आई यू रियलाइज व्हाट परफॉर्मेंस इज. बट सो है शाहिद. शाहिद इज फैंटास्टिक इन द फिल्म. द वे ही हैज स्टूड अप अगेंस्ट समथिंग सो ड्रास्टिकली डिफरेंट, एंड वो बहुत ही डिफिकल्ट कैरेक्टर रहा है. एंड दीपिका इज पोएट्री इन मोशन. And I have to please also say Aditi Rao was fantastic in the film. She's there for a limited time, but the way she comes on screen, she lights it up. I think the entire cast and obviously the director, which is Sanjeela Bhansali, he's a magician. अरे यार मूवी मैं बनाऊंगा, दिखूंगा नहीं दिखूंगा उसकी गारंटी नहीं दे रहा हूँ, पर डेफिनेटली मैं हाँ नहीं नहीं मैं मुझे लगता है कैमरे के पीछे आप मुझे मेरा बहुत सारा काम देखेंगे. मुझे बहुत एक्साइटेड है उस तरह का काम करने में. तो आई थिंक दैट विल बी सुपर. I'm very excited. For starters, I think the character that Nimit is playing, I think, is absolutely fantastic. Unfortunately, I've not seen the first two, and I think they're showing the third one onwards now. But this is the only chance I had, so I'm just here for Ekta. Absolutely, and I think she's really lucky to be given such roles. One can only hope that we get to portray such characters as well. Well, honestly, I haven't really signed anything new, and I don't want to just say that, you know, there's something in the pipeline or any of that. I've not really liked what's come my way. Let me just put it that way. Hopefully, something soon. Of course, I went for the trial, and I absolutely loved it. It was every frame was like a painting, and what can one say about the performances? Every one of them was so brilliant, especially Ranveer. I loved all of them. I think all of them were perfect in their characters. But the one character that stood out for me was Ranveer's. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Nimrat's a very dear friend, and I've known her for really long. We've done theater together, and somewhere I've seen Nimrat start her journey. So it's really nice to see her. You know, grow so much. और आई नो कि ये रोल उसके बहुत दिल के करीब है, बिकॉज उसके फादर आर्मी ऑफिसर थे. सो आई एम रियली एक्साइटेड टू वॉच हर. एंड मुझे पता है कि उसने बहुत हार्डवर्क किया इसके लिए, एंड शी इज़ ट्रेंड वेरी हार्ड फॉर दिस शो, एंड आई एम श्योर शी इज़ नेल्ड द परफॉर्मेंस. राइट नाउ आई एम डूइंग अ न्यू प्ले, इट्स कॉल्ड देख बहन, विच इज़ हैपनिंग ऑन 3rd. एंड देयर इज़ अनदर प्ले सरसा सरला, जो मैं मकर देश पांडे के साथ करती हूँ. सो देर आर कपल ऑफ थिंग्स लाइनिंग अप, एंड या सो यूल सी वेन एवर दे आउट. रीसेंट बॉलीवुड नो, बट आई वॉन्ट टू वॉच पद्मावत. For sure. I was in Jaipur the date release, but वहाँ पर आंदोलन चल रहा था करनी सेना का, तो हम लोग देख नहीं पाए, वरना मेरा ही सती हो जाता. Thank you. Thank you. I'm very excited to see this because बहुत ही अलग concept है. I think it's a tribute, and हमें हम सबको in fact सलाम करना चाहिए उन औरतों को जो हमारी सुरक्षा के लिए तैनात हैं. एंड जो जज्बा हम हमेशा सोचते हैं कि सिर्फ मर्द सिपाही में होता है, लेकिन वो औरत में भी होता है, एंड वो बहुत अच्छी तरह दिखाया है इस वेब सीरीज़ में. तो आई थिंक आई एम रियली एक्साइटेड टू वॉच दिस. निमृत को इज़ अ फैंटास्टिक एक्टर. आई थिंक टीजर मैंने देखा है, बट टीजर मैंने थोड़ा सा ही देखा था. आई वुडंट बी एबल टू सी द होल टीजर, बट इसलिए तो ज़्यादा एक्साइटेड हूँ टू सी द एंटायर एपिसोड. आई थिंक निमृत को इज़ अ फैंटास्टिक एक्ट्रेस, एंड जितने मैंने रोल किए हैं, जो शी डन वेरी लॉट ऑफ बोल्ड कैरेक्टर्स, मतलब जो नॉर्मल कमर्शियल से हटके हैं. सो एंड एकता कपूर अगेन अनदर एग्जांपल ऑफ वुमेन एम्पावरमेंट. सो आई थिंक टू ऑफ देम कमिंग टुगेदर इज गोना बी अ माइंड ब्लोइंग कॉम्बिनेशन. यार व्हाई नॉट, डेफिनेटली आई थिंक इट्स अ ब्यूटीफुल प्लेटफॉर्म टू डू वेब सीरीज, एंड अगर मौका मिला तो व्हाई नॉट. नहीं अब तक देख नहीं पाया, बिकॉज आई हैव बीन शूटिंग, सो आई हैवंट फाउंड द टाइम टू सी इट. आई एम रियली एक्साइटेड टू सी इट, बिकॉज आई हैव हर्ड दैट रणवीर सिंह इज ब्रिलियंट इन द फिल्म. सो आई थिंक यार
सुपर कूल लुक नहीं यार, मेरे को पता नहीं था तुम लोग हो गए यहाँ। मैं कहानी लिख वाला हूँ ऐसी, उस पर हम लोग एक सीरीज बनाएंगे, आप लोग सब आना देखने के लिए। वो कहानी होगी आप लोगों के बारे में, कैसे आप लोग हर जगह जाते हो और वहाँ क्या क्या लोग मिलते हैं, और वही लोग अलग अलग जगह में मिलते हैं, सेम बातें होती हैं, और ऐसा रिलेशनशिप के बारे में मैं एक सीरीज बनाने वाला हूँ, वो यहीं पे उस पर करूँगा। और वही तो कह रहा हूँ, इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग, यू कैन हैव वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरीज ऑन अ वेब सीरीज, एंड दिस वन आई हैड रेड अबाउट इट इन द पेपर सम डेज बैक, एंड वेरी एक्साइटेड टू वॉच इट। एंड एक नई दुनिया है जो हमारे सामने खुल रही है, और हम बहुत एक्साइटेड हैं एज डायरेक्टर्स, बिकॉज इसमें दूसरी तरह की कहानियाँ जो ड्यूरेशन की वजह से हम फिल्म में नहीं कर सकते थे, वो इसमें कर सकते हैं। जब मैं स्क्रीनिंग पे जाता हूँ, मैं क्या करता हूँ कि स्क्रीनिंग पे मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, तो या तो मैं कुछ ऐसी बात कह देता हूँ, अगर मेरा कोई अच्छा दोस्त है तो मैं एकदम बिल्कुल सच बोल देता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है धंधे में झूठ नहीं बोलना चाहिए। बहुत सारे लोग हैं एक्चुअली जो डायरेक्टर्स हैं, वो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा क्लोज हैं, वो लोग हमेशा सही वर्डिक्ट देते हैं। फिर जो मेरे क्लोज फ्रेंड्स हैं वो सब सही वर्डिक्ट ही देते हैं मुझे। No. There is no sequel. There is no sequel that I'm making right now. It's definitely not a sequel of Jab Vi Met that I'm making. ये अच्छा सवाल किया आपने, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट अभी अभी आया आप लोगों से बात करते हुए कि मैं ये सीरीज बनाऊँगा, तो मेल रिपोर्टर कौन हो सकता है, फीमेल कौन, पता नहीं, मैं देखूंगा यार, कास्टिंग करनी पड़ेगी, मगर बनाऊंगा, आइडिया अच्छा है। वेरी गुड, लाइक इट्स अ ट्रू ब्लू संजय बंसाली फिल्म, लार्जर देन लाइक, वेरी वेरी एस्थेटिक, एंड एक्टर्स हैव डन वेरी वेल, एंगेजिंग स्टोरी। यार मुझे पता नहीं उसने क्या लेटर लिखा है एक्चुअली, उसके बारे में क्या कहना हो सकता है, मैं मतलब कि आई अंडरस्टैंड द पॉइंट, बट आई वुडंट लाइक टू कमेंट ऑन दैट, इट्स समबडीज पर्सनल व्यू।